नमस्कार, मैं रविंद्र कुमार, ना किसी का दुश्मन ना किसी का यार, लाइव हरियाणा न्यूज़ है। आज हम आदमपुर के गांव बगड़ा में पहुंचे हैं। यहाँ चौपाल में तब बात कराएंगे, जाना है के माहौल है। हाँ तो के लागे कौन जीतेगा तारे हल्के है? जीतेगा इसका जेपी। अच्छा, कुलदीप न्यू का हमारा गांव है, हमारा गढ़ है, हमारा गड्ढा में आगे चल जाए को नहीं, अगला संभाले को नहीं, सड़क टूटी पड़ी है दुनिया तो अगले कह दे अपना के जरूरी थोड़ी अपने कोई हाँ। जितना कोई और हमने कब ये मतलब बने नहीं, फिर भी कोई माहौल तो बन रहा ही होगा। गांव आपके गांव में क्या माहौल है? आपके गांव का क्या माहौल लगा है? जीतेगा कौन है? जयप्रकाश जीतेगा। आपने क्या लगे था वो? भाई जयप्रकाश जीतेगा। जयप्रकाश जीतेगा। अच्छा, न्यू कहे हैं कि जेपी बाहर का है कि क्यों पहले इलेक्शन लड़िया। अच्छा 6000 हारा था, ये आप सिर्फ में फुट में हार गया, नहीं हारा को नहीं हारा। अच्छा, हारे को नहीं आ रहा, इब की बार जिताओगे? हाँ अच्छा, कुलदीप न्यू कहे मैंने काम करवाए हैं कई 1000 करोड़ के। करवाए हमारे काम में एक ही अच्छा, आपका क्या कहना था? हो गए भाई, हमने तो देखे को नहीं। अपने न्यू हमारे गाँव में इलेक्शन का माहौल? इलेक्शन का कोई बेरा खोरी भाई। अच्छा हमारे गांव में जीतेगा जेपी। अच्छा, 80% वोट हूँ। 80% वोट हूँ। किमी ले जा हस्तेंद्र मूंड 5-4% बचेगा कुलदीप के। और कुलदीप का क्या माहौल लगे गाँव में? कुलदीप का तीसरे नंबर पर है। कुलदीप न्यू का हमारा गढ़ है, हमारा गाँव है। गड्डी वो कर दिया जेपी का, पहली अच्छा। भी जेपी का हट गए, फिर जेपी का न्यू कहे कि जेपी बाहर, डर हरा दिया। जेपी जीते बैठा था। न्यू कहे जेपी बाहर का है। जेपी आदमपुर हल्का हमारा गोती भाई जाट है। अच्छा, और 35 बिरादरी के वोट है, 36 बिरादरी के भी। रेणु का जब जमुना पार। अच्छा, जमुना पार। हाँ, आदमपुर से पार। आपने क्या कहता हूँ? ठीक है यो। अच्छा, यही बात है। अच्छा, मतलब गांव जेपिन जीता हुआ है? गांव जेपिन जीता हुआ है। आदमपुर हल्का जीता हुआ है भैया। न्यू, अच्छा, कुलदीप न्यू का है, बोला मैंने करोड़ों का विकास करवाया है, करोड़ों का। अच्छा करवा दिया थी। अब दिखाइए रोडे फुटे पड़े। ये देखिए तुम, तो वो विकास किने गया? तो देखा को नहीं विकास। यानी कुलदीप कुछ भी कौन करवा, रोड भी फुटवा दिए। ये देख के तुम, अरे तुम आड़ू मोहतपुर बगड़े देख, शीश वालू अरे देख, आदमपुर से देख, सारे रोड फुटे पड़े। पहली लगे 10 मिनट का टेम उड़े टेम में, ये आदमपुर लगे बगड़े तो 1 घंटा। अच्छा, न्यू का हम किसाना खातर भी आगे रहा वहाँ। कौन? बीजेपी। अरे बीजेपी तो भट्ठा गोड़ कर दिया, वो चोर उसमें ही बिक गया बीजेपी में ही। अरे वो नाश कर दिया। जीतेगा जेपी भैया। अच्छा, जेपी जीत। न्यू का पिछली बार नकली नोट बांटे थे। ना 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 ना, वे तो ये नकली आदमी है नहीं, वही काम करे, विपक्ष सारे करे। जेपी कोई नकली नोट कौन बनते, जेपी वर्ग आदमी को नहीं। 36 बिरादरी के वोट आओगे इसके। 36 बिरादरी के वोट आओ। आपने के आपके क्या होते हैं? आप क्या होते भजनलाल ने? मैं तो ठीक कहा कि भाई हमारे गांव का माहौल भी जो है जी, भजनलाल। अच्छा, गांव का माहौल भजनलाल की है। हाँ। कितने के वोट ले जाएगा गांव तक? क्या बड़ा 9%। अच्छा, आपने क्या लगा था? यही बात का भाई, यही बात लगे है। अच्छा, कोई 5% वोट है। आपने गांव का माहौल क्या लगा है? गाँव का माहौल तो यही है कि भी भव्य जीतेगा। अच्छा, भव्य विकास करवाया है। वो तो वक्त बताऊंगा। अच्छा, हमने भी नहीं। अच्छा, और आम आदमी पार्टी भी खड़ी है, इन लोग का भी कैंडिडेट खड़ा है। अरे वोट तो उनके भी आओगे, ये नहीं है भी बिल्कुल भी कोई वोट ही नहीं होगा, ऐसा तो कोई भी कैंडिडेट ना होगा। गांव में तो कौन जीतता है? गाँव में से भव्य जीते हैं। गांव में भव्य जीतता है। अच्छा, गांव का विकास करवाया भव्य ने? आदमपुर से बाहर विकास भव्य ने तो मैं ये नहीं कहता भी विकास करवाया है, लेकिन जो इनके दादा के हिसाब से तो भव्य का ही है। दोनों चीजें ना, अभी उनके दादा काम कराया था और सरकार है। चलो ठीक है। आपने क्या माहौल लगा है गांव का? बढ़िया माहौल है। कौन जीतेगा, कौन हारेगा? कुलदीप जीता, कम से कम 300 वोट में। कुलदीप 300 वोट जीतेगा। भव्य भव्य। अच्छा, विकास करवाया है गांव में? विकास काम करवाया है। अच्छा, गांव में कई जगह पूछा हो तो कहने लग रहे थे भाई गांव का तो बुरा ये हालात। बात यह है कि ना तो यहाँ इन्होंने लागे वोट, ना वोट कांग्रेस के वोट, हाँ, ना वोट जो एक आप पार्टी आ रहा है इसके वोट। भजनलाल के खिलाफ पड़े 40,000 वोट आज तक पड़ते आए भाई, वोट सुगड़ते घूमे हैं भाई, वोट चुगड़ते घूमे हैं। बाकी वोट है ही है। अच्छा, मतलब एक तरफा जीत बताओ एक आप। तरफा जीत है जी, कोई दिक्कत नकली नोट बांटे थे इसने जेपी ने। बांटे जी। अच्छा, इसमें कितनी की बात की सच्चाई लगे? ये सच्चाई है जी। अच्छा, आपने भी मिले थे कुछ?
ना आप हमारे गाँव में कौन मानते अच्छा आपके गांव में नहीं बांटे थे। अच्छा किसाना खातर भी बीजेपी ने कुछ कराया है? किसाना का मुआवजा ले दिया जी, वो आचार संहिता लागी इलेक्शन बाद में। अच्छा मुआवजा ले दिया, मुआवजे खातर तो किसान इतना ही बैठे हैं, धरने पर बैठे हैं, बालसमुंद में बैठे हैं। वो इनके विरोधी है ना, खूनी विरोधी है उनका। अच्छा। वो बैठे है नहीं तो मुआवजा मिल जा तो किसान के अंदर बैठे थे ना, मिल आ गया जी, जारी हो गया। अच्छा आपके भी आ लिया। हाँ जी सबका अच्छा जारी है। नू कहे हैं कि बीजेपी सरकार बाजरा कौन खरीदने लग रही, ना फसल नरमे की फसल खरीदने लग रही। खरीदने लग रही है जी। अच्छा चलो ठीक है। के माहौल लगे था गाँव में, कौन जीतेगा कौन हारेगा? भाई हमारा गांव में तो कट्टा ही टक्कर है। अच्छा और मेरे ख्याल जेपी लिखता लग गया। जेपी निकलेगा। अच्छा कुलदीप न्यू का हमने विकास करवाया है, कई हजार करोड़ रुपया का विकास करवाया है। विवेक जय बजना विकास कराया था, कुलदीप भी घना विकास करा के एमएलए एमपी कोटा उसका चौनी आदमपुर हड़कन लगाई को ना, सड़क टूटी फूटी हुआ ही पड़ी है। और बाकी विकास तो ये भाव के करा होगा, ये तो मोदी डरते आ रहे हैं। मोदी डरदा आ रहे हैं। अच्छा यह बात क्या समझा था, मोदी तो डरते को करा रहे हैं। ईडी के छापे। अच्छा ईडी के छापे। हाँ बिल्कुल। अच्छा अच्छा बीजेपी न्यू का हमने किसाना खातर बहुत कीमी करे, आपने क्या लगा है? भाई मोदी करे उनका देश विदेश नीति ठीक रखी। अच्छा अच्छा किसाना खातर भी करा है, 2,000 रुपये दे दिए। 2,000 रुपये दे दिए। और बुढ़ा खातर है? बुढ़ा खतरा सागी पड़ी है, मैंने 3,000 होनी चाहिए, अब खतरा सरकार की दी को नहीं। अच्छा कि आपने क्या माहौल लगा है? माहौल भाई साहब बात यह है कि फिलहाल तो माहौल है कांटे की टक्कर हो रही है। गाँव में एक हल्के का जिक्र है पूरे का, पूरा हल्का जिक्र है। हाँ फिलहाल कुछ ही को नहीं कह इसका, किसी की जीत हो सके अच्छा रेणु का न्यू का है की बार 1 लाख पार, आपने क्या लग गए? ना 1 लाख को नहीं। अच्छा कंटे की टक्कर है, कांटे की मतलब टक्कर है। हार भी सके है। बता दिया ना। अच्छा और आपके गांव का क्या माहौल है? मेरे गांव में देखो फिलहाल तो माहौल यही है कि जेपी जीत के लिखड़े। अच्छा विकास करवाए हैं नू, कभी मेरा हल्का है, कई करोड़ रुपए लगाए हैं मैंने। भाई विकास की बात लेवे तू तो चौधरी भजन लाल थे उस टाइम में, तो देख हर गए वे दुख के भी साथी थे और सुख के साथी थे। ब्याह में शादी में जिसका भी उसका निमंत्रण बच गया वो आदमी आया। ठीक है विकास उस टाइम में विकास खूब होया हमारे गाँव में। 2 वाटर वर्क्स भी उसकी देन है, स्कूल की उसकी देन है। कुलदीप ने कि करवाया को नहीं? कुलदीप ने भाई साहब मेरे तो देख हेड बड़ा हो गया, मेरे तो याद आने में कुलदीप ने कौन करवाया। के बोले था वो? कौन मार है? अच्छा विधायक बने बात से। आपने क्या लगा भाई साहब, आपका क्या माहौल? देखो ये जो कहे है वो बात सही है, भाई कांटा ही टक्कर तो है। हाँ। ठीक है और हार जीत भी 2-3 हजार वोटा की होगी। आपके गांव का माहौल? गांव का माहौल तो कब है ना भाई 100-200 वोटा की हार जीत है। हार जीत है। हाँ। अच्छा काम करवाए हैं कि भाई साहब का बात देखो, सच्ची है? काम की बात तो नहीं होएगा, काम की बात तो ये करे ही को नहीं। हाँ, ठीक है ठीक है। यहाँ होगा जद नहीं कहेगा मेरे बीमार हो गया, फलान हो गया, दिक्कत हो गया। ठीक है हमने कम से कम भी मतलब काम का कोई जिक्र नहीं। नहीं, काम का जिक्र तो पूरी पब्लिक भी कौन करे। प्रॉब्लम की भी अभी पब्लिक जो बोल रहा है तो आज काम होगा। ऐसा कुलदीप के आदमी रहे हैं, बस लाल ने मेरे दादे परदादे सारे वोट उन्हें नहीं देते आई है। और इब की बार है? इस बार भी देने इसने बड़ा मजबूरी है। मजबूरी है मतलब भाई दादा परदादा ने दीजिए मजबूरी है, बाकी काम कुम की नहीं करवाया। काम का तो एक और है ना, काम तुम्हारे तक पहुंचे नहीं कौनते। आओगा हाँ जयराम जी की भाई साहब हाथ मिला लें तो क्या मिलाना है अयो का हर एक ने तो मैं जानू कौन, तो भाई परिवार है, परिवार का जब मन ही ना जाना फायदा क्या परिवार का? परिवार का तो भाई नहीं जाना फिर फायदा क्या है? अच्छा आपने क्या माहौल लगा है इसका? आपके हल्के का? हल्का बढ़िया माहौल है। घर का माहौल पूछो ना, घर का माहौल क्या चल रहा है? अच्छा और छोरा शीशा चलावे और धंधा देख ले यो कुछ। अच्छा बूढ़ रहे हो। आपने क्या माहौल लगा भाई साहब, कौन जीता कौन आ रहा, किसका माहौल ज्यादा बड़ा? अरे माहौल तो नहीं है भाई, सीधी बात बताया करूँ मैं तो। जीतेगा कुलदीप है लेकिन सरकार आगे कांग्रेस की आऊगी। अच्छा आगे कांग्रेस की सरकार आओगी। अच्छा काम भी करवाए हैं नु क्या करोड़ों रुपये लगवा? यो कह कर इसकी किस्मत खराब है। अच्छा यो ईबीओ जीतता और कोई फायदा को नहीं। कोई फायदा को नहीं। हाँ जीतता गायो। अच्छा आपका गांव का क्या माहौल लगा? हमारा गाँव में मारा यू हारा गाँव में। अच्छा गांव में आ रहे हैं? हाँ अच्छा यह बात है, सीधी बात है। तो आपने को अभी विकास कौन करो ना कोई बात विकास मुँह आ रहा है। विकास कौन करवाया और वोट किस नाम के आवे फिर? विकास को नहीं यो न्यू भी जिस तरह मान ले भी यो पूरा पुराना चलता लग रहा है। अच्छा उस हिसाब से वोट है, कोई दे मान ले वही बात भी इसने दे दो। इसने दे दो घर का? हाँ अच्छा घर का बाहर ना बोला घर का ठीक है। अच्छा घर का है, इसने वोट देवा है, घर का मान के वोट मिले। हाँ विकास तो टावरा नाम ही कोनी कटावा तो विकास दे दो है।
अच्छा नाम का डाने छोड़ दिया विकास विकास कर आदमपुर में विनाश है। विनाश है। आपने क्या लगा दीपेंद्र में दम है था उनके? नौकरी दे भाई भाई बाप बरका था कोनी। अच्छा अच्छा बाबू ज्यादा दमदार था? बाबू में ज्यादा दम था? सारा दमदार है कि यानी धरती में उठोड़ा है, धरती में पुंचोड़ा है, उसका अच्छा पढ़ा लिखे है। और दीपेंद्र जवान छोरा भाई कुमी खून ताजा है, कुछ ही कर सके। कुछ भी कर सके आगे मतलब हरियाणा में कांग्रेस आओगी? कांग्रेस उड्डा कौन आओगी? कल सोनिया और राहुल उनका कान कौन आवे? उड्डा करना होगी। भाई साहब उड्डन काम करे है, नौकरी दी है, जो जिस तरह मान ले कोई जिस तरह कोई महकमा मान लो काम तो न्यू कहे मोदी ने भी रोजगार दिया है। मोदी ने के घंटा दिए कुछ ही कौन दिया, लोगों ने पागल बना। आपके गांव का कौन जीतेगा कौन हारेगा? हमारा गांव से जेपी है। अच्छा जेपी जीतेगा। नु का है भव्य नु का हमने विकास करवाया है कई करोड़ रुपया का। विकास तो एक लग तो करवाया कौन भैया, तो दोनों बाबू बेटा इलेक्शन में आवे फिर दिखे को नहीं फिर को नहीं। अच्छा माहौल के मतलब हल्का माहौल के है कितना के कुछ? हल्का मैं तो कई गाँव में भी जा गया हूँ, सारे जिक्र सुने हैं, सारा गाँव में लीड जेपी की निकलने लग रही है। अच्छा नू का भी मेरा परिवार है परिवार का कुछ इस नाम परिवार के बिश्नोइया में वोट है भाई 20,000 है कितने ये और उनमें उसमें याद दे हो रही तो आधे हो रहे हैं। अच्छा आपने के लगा है युवा साथी बैठे हैं कौन सी बार वोट गिरोगे? वोट वाट बन रहा है कौन? वोट बन रहे भाई। अच्छा इनकी बार पहली बार गेड़ोगे? पहली बार गेड़ोगे। किसने गेड़ के आओगे भाई? जेपी ने गेड़ के आओगे। गांव तक कौन जीतेगा? जेपी भव्या कोई पल्ला को नहीं। अच्छा कोई पल्ला को नहीं है जी। गौरा और भव्य तो बराबर ही होगा। लाल था ठीक आदमी था, बाकी बिना औलाद में तुमको नहीं।